तो ही गाइज वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। आज के इस वीडियो में मैं आपको 20+ ऐसे यूज़फुल साउंड इफ़ेक्ट्स प्रोवाइड कराने वाला हूं जिसे यूज़ करके आप भी अपने यूट्यूब वीडियो में और भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग बना सकते हो। और ये सारे साउंड इफ़ेक्ट्स कॉपीराइट फ्री है। इस वीडियो में इस टाइप के साउंड इफ़ेक्ट्स आपको मिलने वाले हैं और इन्हीं साउंड इफ़ेक्ट्स का डाउनलोड लिंक मैं आपको इस वीडियो में प्रोवाइड कराने वाला हूँ। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको डाउनलोड लिंक नहीं मिलने वाला है। कहाँ पर डाउनलोड लिंक दिया हुआ है यह मैं आपको सारे साउंड इफ़ेक्ट्स प्ले होने के बाद बताऊंगा। सो वीडियो के एंड पॉइंट को बिल्कुल भी मिस मत करना। एंड हर साउंड इफ़ेक्ट्स प्ले होने के वक्त स्क्रीन पर आपको नेम शो होगा। आपको जो साउंड इफ़ेक्ट्स चाहिए उसका नेम आपको नोट कर लेना है, जिससे डाउनलोड करते वक्त आपको ढूंढने में आसानी होगी। सो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अब हम बात करेंगे साउंड इफ़ेक्ट्स के डाउनलोड के बारे में। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको एक वीडियो की लिंक दिख रही होगी। तो उस वीडियो के लिंक को आपको क्लिक करना है, तो आप नेक्स्ट वीडियो के अंदर चले जाओगे और उस वीडियो के डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको अगले जो इस वीडियो के जो इफ़ेक्ट्स साउंड इफ़ेक्ट्स के जो लिंक है वो आपको नज़र आएंगे। उस पर क्लिक कर देना, आप पहुँच जाओगे एक वेबसाइट पे। उस वेबसाइट पे कुछ इस प्रकार का इंटरफेस दिख रहा होगा आपको, तो आपको वहाँ से सिंपली इसको डाउनलोड कर लेना है।